ਹੈਲੋ ਆਦਾਬ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਯਾਨੀ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਦਿਵਿਆ ਨੇਜਾ ਵੱਲੋਂ ਅਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਫੇਵਰੇਟ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇੱਕ ਤਾਰਾ ਬੋਲੇ ਅਤੇ ਅੱਜ ਜਿਸ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨਾਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਵਾਉਣ ਵਾਲੀ ਹਾਂ ਵੈਸੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਵਾ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਵਾਰ ਕੁਛ ਖਾਸ ਹੈ ਗੱਲ ਹੀ ਬੜੀ ਵੱਖਰੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਇਸ ਵਾਰ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਜੀ ਕੋਕਾ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਡਿਫਰੈਂਟ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋ ਮੈਂ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਵਾਂਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਵਾਉਣੀ ਆ ਜੀ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਸ਼ੈਲ ਓਸਵਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸ਼ੈਲ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਕੰਗ੍ਰੈਚੁਲੇਸ਼ਨਸ ਅਮੇਜ਼ਿੰਗ ਸੌਂਗ ਹੈਗਾ ਬੈਂਗ ਔਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਤੁਸੀਂ ਯੂਟਿਊਬ ਤੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਆਮ ਐਕਚੁਅਲੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਲੋਕੀ ਪਸੰਦ ਕਰ ਰਹੇ ਮੇਨ ਥਿੰਗ ਵਹੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਆਰਟਿਸਟ ਕੇ ਲਈ ਐਂਡ ਜਸਟ ਦ ਲਵ ਆਫ ਆਲ ਦ ਪੀਪਲ ਓ ਮਾਈ ਗੋਡ ਮਤਲਬ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਜਦ ਆਪਾਂ ਮਿਲੇ ਸੀਗੇ ਇਟ ਵਾਜ਼ ਅ ਸੈਡ ਸੌਂਗ ਆਈ ਰਿਮੈਂਬਰ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਸੌਂਗਸ ਆਏ ਆਈ ਰਿਮੈਂਬਰ ਆਲ ਆਰ ਸੈਡ ਸੌਂਗਸ ਜੀ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਵਾਰੀ ਕੀ ਹੋਇਆ ਮਤਲਬ ਹਰ ਵਾਰ ਦਿਲ ਟੁੱਟਦਾ ਸੀਗਾ ਇਸ ਵਾਰੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕੋਈ ਡੁੱਬ ਗਈ ਆ ਕੋਕਾ ਖੋ ਗਿਆ ਥਾ ਜੀ ਕੋਕਾ ਤੋਂ ਲੰਬਣਾ ਥਾ ਮੈਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਯੂ ਨੋ ਕੁੜੀ ਦਾ ਕੋਕਾ ਖੋ ਗਿਆ ਥਾ ਬਟ ਐਕਚੁਅਲੀ ਯੂ ਨੋ ਅ ਟੀਮ ਹਮ ਸਭ ਨੇ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਆ ਕਿ ਕੁਝ ਇਸ ਵਾਰ ਅਪਬੀਟ ਕਰਤੇ ਹੈ ਯੂ ਨੋ ਵਿਦ ਅ ਨਾਈਸ ਮੈਲੋਡੀ ਤੋ ਬੜੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਧੀਆ ਰਾਈਟਰ ਹੈ ਜੀ ਸ਼ਾਮ ਬਲਕਾਰ ਤੋ ਸ਼ਾਮ ਭਾਜੀ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੇ ਆਪਣਾ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਆਏ ਥੇ ਸੋ ਯੂ ਨੋ ਹੀ ਹੈਡ ਅ ਮੀਟਿੰਗ ਵਿਦ ਮੀ ਐਂਡ ਹੀ ਟੋਲਡ ਮੀ ਕਿ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਇੱਕ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਮੈਨੇ ਕੁਛ ਲਵਸ ਪਲਾਨ ਕੀਆ ਕੋਕਾ ਇਹਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬਤਾਇਆ ਸਾਊਂਡ ਐਂਡ ਆਈ ਲਾਈਕ ਦੈਟ ਯੂ ਨੋ ਕੋਕਾ ਇਜ਼ ਅ ਵੈਰੀ ਯੂਨੀਕ ਨੇਮ ਫਾਰ ਐਨੀ ਇੰਡੀਅਨ ਪੰਜਾਬੀ ਵੈਡਿੰਗ ਯੂ ਨੋ ਆਲ ਵੁਮਨ ਦੇ ਵੇਅਰ ਲਵਲੀ ਕੋਕਾ ਯੂ ਨੋ ਬੰਦੇ ਕੋ ਫਾਰ ਵੈਡਿੰਗਸ ਐਂਡ ਆਲ ਤੋ ਆਈ ਗੋਟ ਦੈਟ ਯੂ ਨੋ ਵਿਜ਼ੂਅਲਸ ਤੋ ਮੈਨੇ ਬੋਲਾ ਭਾਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰੋ ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਮੁਖੜਾ ਪਲਾਨ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਲਈ ਐਂਡ ਸੋ ਹੀ ਕੇਮ ਆਊਟ ਵਿਦ ਦਿਸ ਅਮੇਜ਼ਿੰਗ ਮੁਖੜਾ and then I loved the thing and we started working on the song melody nahi matlab jab bhi shail oswal di gall hundi hai audience know ki oh leke aange edda da song jehda heart touching hoega emotional hoega hai na but suddenly change aur ek var nahi thought aaya ki audience accept karegi ya nahi karegi I always follow my heart I think shuru se jinne bhi gaane hai ji mere matlab soniye hiriye jhindri ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲਵ ਸੌਂਗਸ ਜੋ ਆਏ ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਟਸ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਯੂ ਨੋ ਕੌਣ ਸੀ ਚੀਜ਼ ਪਸੰਦ ਹੈ ਐਂਡ ਆਈ ਥਿੰਕ ਵੈਨ ਆਈ ਫੀਲ ਦੈਟ ਸਮਥਿੰਗ ਆਈ ਲਾਈਕ ਫਰ ਮਾਈ ਹਾਰਟ ਮੁਝੇ ਇਤਨਾ ਕੰਫੀਡੈਂਸ ਰਹਿਤਾ ਹੈ ਕਿ ਯੂ ਨੋ ਪੀਪਲ ਵਿਲ ਯੂ ਨੋ ਸਮ ਵੇਅਰ ਦੇ ਵਿਲ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਇਟ ਯੂ ਨੋ ਆਈ ਡੋਂਟ ਕੇਅਰ ਲਾਈਕ ਯੂ ਨੋ 10 ਪੀਪਲ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟਿੰਗ ਇਟ ਮੇ ਬੀ 2 ਲੇਕਿਨ ਯੂ ਨੋ ਦੋ ਲੋਕ ਜੀ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰੇਗੇ ਤੋ ਦੋ ਦੇ ਨਾਲ ਯੂ ਨੋ ਉਹ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੇਗੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਸ਼ੇਅਰਿੰਗ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹੈ ਸਾਰਾ ਯੂ ਨੋ ਐਕਚੁਅਲੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਬਟ ਆਈ ਥਿੰਕ ਦ ਮੈਲੋਡੀ ਹੈਜ਼ ਟੂ ਬੀ ਗੁੱਡ ਦ ਸੌਂਗ ਹੈਜ਼ ਟੂ ਬੀ ਸਟਰੋਂਗ ਐਂਡ ਵਿਜੁਅਲਾਈਜ਼ੇਸ਼ਨ ਆਫ ਦ ਸੌਂਗ ਹੈਜ਼ ਟੂ ਬੀ ਗੁੱਡ ਆਈ ਥਿੰਕ ਦੈਟਸ ਵਾਟ ਰੀਲੀ ਕਲਿਕਸ ਇਨ ਟੂਡੇਜ਼ ਟਾਈਮ ਜੀ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਕਿੱਥੇ ਸ਼ੂਟ ਹੋਇਆ ਇਹ ਸਾਰਾ ਮਤਲਬ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕੋਕਾ ਜੀ ਕੋਕਾ ਅਸੀਂ ਸ਼ੂਟ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜੀ ਨਿਊਯਾਰਕ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਹਾਂਜੀ ਐਂਡ ਦੋ ਦਿਨ ਲੱਗੇ ਥੇ ਜੀ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਵਿੱਚ ਦੋ ਦਿਨ ਹਾਂਜੀ ਦੋ ਦਿਨ ਲੱਗੇ ਥੇ ਜੀ ਬਸ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਟਰੈਵਲਿੰਗ ਬੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਅਮਰੀਕਾ ਦੂਰ ਬਹੁਤ ਹੈ ਤੋ ਬਸ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜੋ ਮੇਰੇ ਜੋ ਕਰੀਬ ਲੋਕ ਸੀਗੇ ਵਾਂ ਉੱਥੇ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਟੀਮ ਦੇ ਤੋ ਸਭ ਨੇ ਸ਼ਕਲ ਦੇਖ ਕੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਚਲੋ ਯੂ ਨੋ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹੀ ਘਰ ਹੈ ਬਟ ਆਈ ਵਾਸ ਫਨ ਵੀ ਹੈਡ ਅ ਵੰਡਰਫੁਲ ਟਾਈਮ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਕੋਕਾ ਅਮਰੀਕਾ ਤੱਕ ਲੈ ਗਏ ਬਸ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਸੀ ਵਾਹ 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 ਅਮੇਜ਼ਿੰਗ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਲਾਈਕ ਤੁਹਾਡੇ ਫੈਨਸ ਹੈਗੇ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਆਲਵੇਜ਼ ਸੁਣਦੇ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਕੋਈ ਇਦਾਂ ਦਾ ਫੈਨ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਲੇ ਤੱਕ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਫਾਈਨਲੀ ਤੁਸੀਂ ਕੋਕਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋ ਜਾਂ ਕੁਝ ਐਕਸਟਰਾਆਰਡਨਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਮੈਂਟ ਆਇਆ ਹੋਵੇ ਐਕਚੁਅਲੀ ਐਕਚੁਅਲੀ ਮਿਕਸ ਕਮੈਂਟਸ ਹੈ ਜੀ ਜਿੰਨੇ ਮੇਰੇ ਜੋ ਲਿਸਨਰਸ ਹੈ ਸੋਨੀਏ ਹੀਰੀਏ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲਵ ਸੌਂਗ ਜੋ ਮੈਨੇ ਗਾਏ ਜੀ ਔਰ ਉਹ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਦੇਵਰ ਲਾਈਕ ਯੂ ਨੋ ਸ਼ੈਲ ਭਾਜੀ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਲਵ ਸੌਂਗ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੰਗੇ ਲੱਗਦੇ ਹੋ ਯੂ ਨੋ ਐਕਚੁਅਲੀ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਮੀ ਇਨ ਦੈਟ ਲਵ ਜੋਨਰ ਆਫ ਯੂ ਨੋ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਬਟ ਆਈ ਥਿੰਕ ਐਸ ਐਨ ਆਰਟਿਸਟ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਚੇਂਜ ਯੋਰ ਸੈਲਫ ਬਿਕਮਸ ਟੂ ਬੋਰਿੰਗ ਆਈ ਵਾਸ ਟੂ ਫੀਲਿੰਗ ਵੈਰੀ ਜ਼ੀਰੋ ਟਾਈਪ ਯੂ ਨੋ ਦੈਟ ਯੂ ਨੋ ਯਾਰ ਵਹੀ ਯੂ ਨੋ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਲੋਡੀ ਇਜ਼ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ ਬਟ ਯੂ ਨੋ ਸਟੋਰੀ ਅਗੇਨ ਯੂ ਨੋ ਹੈਵਿੰਗ ਦੋਜ਼ ਡਾਇਲੋਗਸ ਐਂਡ ਯੂ ਨੋ ਹੈਵਿੰਗ ਸ਼ੋਇੰਗ ਰਿਐਲਿਟੀ ਐਂਡ ਸਮਵੇਅਰ ਔਰ ਦੀ ਅਦਰ ਦ ਗਰਲ ਇਜ਼ ਯੂ ਨੋ ਮਿਸਿੰਗ ਐਂਡ ਦ ਬੋਏ ਇਜ਼ ਟ੍ਰਾਇੰਗ ਟੂ ਫਾਈਂਡ ਦ ਗਰਲ ਸੋ ਆਈ ਵਾਂਟਡ ਟੂ ਡੂ ਸਮਥਿੰਗ ਡਿਫਰੈਂਟ ਯੂ ਨੋ ਤੋ ਮਨ ਥਾ ਮੇਰਾ ਐਂਡ ਆਈ ਹੋਪ ਪੀਪਲ ਆਰ ਇੰਜੋਇੰਗ ਇਟ ਆਈ ਹੋਪ ਪੀਪਲ ਵਿਲ ਲਾਈਕ ਦਿਸ ਸੌਂਗ ਐਕਚੁਅਲੀ ਵੀ ਹੈਵ ਵਰਕਡ ਹਾਰਡ ਔਨ ਦ ਇੰਟਾਇਰ ਸੌਂਗ ਐਂਡ ਦ ਮੈਲੋਡੀ ਸੋ ਲੈਟਸ ਸੀ ਆਈ ਥਿੰਕ ਪੀਪਲ ਆਰ ਲਵਿੰਗ ਦਿਸ ਸੌਂਗ ਵੈਲ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਆਈ ਹੋਪ ਲਵਲੀ ਟੂ ਹੇਅਰ ਫਰੋਮ ਯੂ ਯੂ ਨੋ ਆਈ ਹੋਪ ਦੇ ਵਿਲ ਕੀਪ ਲਵਿੰਗ ਇਟ ਆਈ ਹੋਪ ਦੇ ਵਿਲ ਕੀਪ ਲਿਸਨਿੰਗ ਟੂ ਇਟ ਐਦਾਂ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਬਣਨੀ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹੋ ਹੋਰ ਕੋਕਾ ਮਤਲਬ ਹੋਏ ਨਾ ਕੁਝ ਲਾਈਨ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਨੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਰੇ ਲਿਸ਼ਕਾਰੇ ਲੁੱਟ ਲੈਂਦਾ ਏ ਦਿਲ ਮੁਟਿਆਰੇ ਕਰਦਾ ਧੋਖਾ ਧੋਖਾ
कोका कोका नी तेरा कोका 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 नी तेरा कोका कोका ये बहुत अच्छे तरीके नाल तुसी इनु प्रेजेंट भी कीता एंड आई थिंक तुसी वीडियो च डांस भी कीता डांस किया जी बस मैंने थोड़ा बहुत फ्री स्टाइल कर लिया मैं कोई इतना चंगा डांसर नहीं हूँ यू नो बट आई थिंक थैंक्स टू अमर पाजी जो डायरेक्टर हैं जी मेरे तो बड़े बहुत ही शुरू से जुड़े हैं जी मेरे डांस तो मैंने ये बोला कि शैल भाई तुझे ना बस बिल्कुल कंफर्टेबल हो जाओ और कुड़ियों नू डांस करने दो पीछे तुझे अपना फ्री स्टाइल करो तो देन आई थॉट चलो यार ठीक है यू नो आई ट्राइड एंड थोड़ा एक स्टेप्स कर लिया मैंने कोका कोका यू नो जस्ट टू शो बिकॉज़ लॉट ऑफ पीपल थिंक कि कोका है ना एक्चुअली इवन द हिंदी ऑडियंस उनको पता नहीं कोका इज अ टिपिकल पंजाबी वर्ड तो देन आई हैड टू यू नो आई डिड दैट टू एटलीस्ट दे नो कि हां यार ये कोका ना के कुछ बात कर रहे हैं अच्छा जब ये सॉन्ग पूरा बन के तैयार हुआ सब तो पहले किनू दिखाया सबसे पहले जी ये मैंने खुद ही देखा था जी मैंने तो इतना हाँ सबसे पहले मैंने खुद देखा था एंड हाँ आफ्टर मी आई माँ है जी मैं मम्मी नू हर चीज़ पहले अपने गाने बंदे तो मैं उन्हें अप्रूवल दे जरूर भिजवाता हूँ एंड वीडियो भी मैंने भिजवाया तो शी लव्ड इट एंड शी वाज वेरी हैप्पी शी टोल्ड मी दैट आई एम रियली हैप्पी कि दिस टाइम यू आर नॉट क्राइंग एंड यू आर हैप्पी So, but she's like, you know, but we do like, you know, like your emotional songs, mm-hmm. but she wanted me also to do something a little different. Exactly. And I think she really kind of supported me on this song too. No, change ta hai, matlab kaafi hun tusi change apne aap ch bhi laya hai, gaane bhi, scripting, everything is changed, hai na? So, aan wale time ch apa imagine kar sakde hai ki hor bhi different, different genre de songs leke aonge? Bilkul ji, main abhi ek, I'm working on a rock, Punjabi rock, kind of, on that genre. So I'm working on something different, but again it's going to be a melody. It's going to be a melodious rock song, something little different. So abhi dekhte hain jab kaam chal raha hai. I think it's too early, but I want to do something different. You know, on different genres because Punjabi is a beautiful language, and I'm a Punjabi. Hmm. You know, I've sung more Punjabi songs than Hindi songs, and I think Punjabi is a language which people, Loki ji, matlab worldwide, inna appreciate karte hain Punjabi nu. Exactly. You know, samajh mein bhi nahi aandi, lekin Punjabi ki jo tone hai, ek bahut hi you know soni tone hai Punjabi ki. So I want to do something on that genre. Achha, tell me one thing, like you said Punjabi, you like Punjabi a lot. Ji. Bade sare Punjabi songs aajkal edda de vi aa rahe hain jinna ch aajkal de trend de hisab nal rap pa dende hain na. Ji, ji, so tusi kadi nahi socha ki main dialogues remove karke ya rap paawa? Mainu lagda nahi ji rap paane di lod hai ji mere gaano vich. I think matlab pata nahi, I feel that melody which I work on doesn't need that rap thing happening. And I feel that rap, you know, what I feel, say, I'm not going against any artist. मैं पता नहीं मुझे लगता है कि rap लोग की काफ़ी सिंगर डाल देते हैं जो वो गायकी अच्छी नहीं होती यू नो कहीं ना कहीं जाके वो रैप डाल दिया बीच में वो गायकी को कवर करने के लिए क्योंकि मैं तो जी ओल्ड स्कूल से बिलोंग करता हूँ जी मैं एक्चुअली हंसराज भाई का बड़ा फैन हूँ Okay. दलेर पाजी का बड़ा फैन हूँ तो मैं दलेर पाजी को बहुत बारी मिला हूँ और मैं असी बात करते हैं नो मतलब पुराने अपने जो उस टाइम जब एक्चुअली वो 24 मिक्सेस हुआ करते थे यू नो इतने टेक्स नहीं होते थे स्टूडियो में एंड वी बिलीव इन लाइव सिंगिंग यू नो सो आई थिंक रैप इज गुड बट नॉट माय काइंड ऑफ जॉनर आई थिंक आई डोंट नो और भी बहुत सारी बातें आपसे अभी करनी हैं अपने कोके को लेकर बट फिलहाल वेला है जी एक छोटी जी निक्की जी ब्रेक दा तुसी किते भी ना जायो छे दी हाजिर होने आ एक तारा बोले दे विच वीणी दे विच वंगा पाइया जुल्फा काले नाग बनाइया सोने सोने मुखड़े उत्ते कोके ने लिशकारा पाइया रूप खिल गया चोखा है कोका कोका नी तेरा कोका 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 नी तेरा कोका कोका वेलकम बैक आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक एक बार फिर लेके हाजिर हाँ जी तुहाडा अपना चहेता प्रोग्राम एक तारा बोले ते तुसी ता जान रही हो साडे नाल कौन हैगे ने आज जी हाँ नन अदर देन शैल उसवाल एक बार फिर स्वागत है थैंक यू जी थैंक यू सो मच सो मैं हुन गल करन वाली हां जी सोशल मीडिया दी जिदी आप थोड़ी देर पहले गल छेड़ी थी है ना जी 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 सोशल मीडिया एक एदा दा प्लेटफॉर्म बन गया मतलब मैं बहुत सारे सेलिब्रिटीज तो सुनया है कि वो बहुत फेड अप भी हो जांदे हैं समटाइम्स नो डाउट प्रमोट करन दा एक अच्छा तरीका है ठीक है सोशल मीडिया ते अपलोड करता बट नेगेटिविटी बहुत आंदी है उस नेगेटिविटी नु किदा दूर रखदे हो आई थिंक सोशल मीडिया जी तुसी सही कह रहे हो कि इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट मीडियम इन टुडेज़ टाइम बट अगेन इट हैज़ इट फ्लॉज नेगेटिविटी भी है क्योंकि अगर तुसी ज्यादा ही उधर पीछे पड़ जाओगे तो यू नो देन योर क्रिएटिव यू नो पार्ट ऑफ दैट थिंग विल गो अवे सो आई कीप इट अ बैलेंस आई थिंक एंड ऑफ द डे तुसी गाना बनांदे हो वीडियो बनांदे हो जी एंड प्रमोट करदे हो
लोग पसंद करेंगे, शेयर करेंगे जी. एंड बट टचवुड अभी तक तो ऐसी कुछ नेगेटिव चीज़ हुई नहीं जी मेरे नाल. तो बस अगर होगा भी तो देन आई कैन इम्प्रोवाइज यू नो विद टाइम. बिल्कुल, इट्स अप टू यू. तुसी मेरे नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देना चाहते हो या नहीं, बट इट्स लाइक थोड़ा पर्सनल क्वेश्चन है. थोड़े फ्रेंड्स है क्या इंडस्ट्री दे विच? नहीं जी, इन्ने नहीं है जी, एक्वेंटेंसेस हैं जी. बट मेरे मैंने बताया थोनू दिलेर भाजी, यू नो, तो पहले कभी कभी मिल लेता हूँ जी, whenever, you know, we have time, because otherwise, no, not in Bollywood. What do you think, why no? मतलब इंडस्ट्री बहुत बड़ी है और मैं ऑलवेज यही सुना है हर किसी तो कि इंडस्ट्री फ्रेंड्स बनाना जी, बहुत मुश्किल है. नहीं ऐसी बात नहीं है जी, आई थिंक इट्स एवरीबडीज पर्सनल चॉइस. एक्चुअली आई एम लिटिल रिजर्व्ड इन माई ओन वे, यू नो, मैनू बस अपने आप में खुशी मिलती है जी रह के, यू नो, मतलब आई डोंट लाइक टू यू नो इंटरफेयर इन यू नो अदर पीपल्स वर्क टू मच. एंड आई थिंक मोर देन एनी थिंग यू कांट हैव ट्रू फ्रेंड्स इन द इंडस्ट्री, यू नो, बिकॉज देयर इज ऑलवेज अ कॉम्पिटिशन हैपनिंग. दे बिलीव इन कॉम्पिटिशन बट आई डोंट बिलीव इन कॉम्पिटिशन बिकॉज आई थिंक एवरी आर्टिस्ट इज डिफरेंट, यू नो. सो बट या आई हैव टू थ्री लाइक यू नो जो है बस थोड़े बहुत. अच्छा, कुछ थोड़े फैंस दी फरमाइश है कि थोड़े तो अपा सोनिए हीरे जरूर सुनिए जी, जी. ओदे बिना एपिसोड कंप्लीट बिल्कुल नहीं होना जी जी. तो जरूर जी हीरे, तुसी कुछ लाइनें गाओगे जी मेरे नाल? आज हो जाए थोड़ा डुएट. लोका ने सो जाना. डुएट नहीं नहीं नहीं, थोड़ा डुएट हो जाए. चलो तुसी बीच में पकड़ लेना. ओके ठीक है जी. ओके. किन्ना तेनू चाहवा ऐ ना समझी तू, तेरे नाम कितनी जिंदगी, जदों तू मिलेगी तेनु दसांगे, तेरे नाल मेरी हर खुशी, तू ही जिंद मेरी है, दिल दा करार नी, तू आज तेनु रब दा वास्ता, तू आज तेनु रब दा वास्ता, उड़िकदा मैं तेरा रास्ता. सोनिए हीरिए तेरी याद आंदी है, सीने विच तड़पदा है दिल जान जांदी है. मेरे नाल थोड़ी लाइन है, इतना ऊपर धीरे से. सोनिए हीरिए तेरी लवली याद आंदी है. वेल, मैं ये जरूर पूछना चाहनी हां थोड़े तो, थोड़ी जब पर्सनल लाइफ थोड़ा टाइम मिलता है अपने आप दे ले, व्हाट डू यू प्रेफर, की करना पसंद कर दे हो? मैनू जी स्पोर्ट्स खेलने का बड़ा शौक है जी. ओके. एंड आई स्पेंड लॉट ऑफ टाइम प्लेइंग स्पोर्ट्स, एक्सरसाइजिंग, बाइकिंग, साइकिलिंग. ओके. एंड आई लव दैट. मतलब बैडमिंटन मेरा फेवरेट स्पोर्ट है जी. तो मैं एक्चुअली वक्त मिलता तो मैं काफ़ी खेलता हूँ. सो आई हैव फ्यू फ्रेंड्स, सो वी प्ले टुगेदर एंड आई थिंक दैट इज आई रियली एंजॉय, यू नो. एंड And obviously, music तो एक अलग चीज़ है. This is like part of the profession also. Exactly. But yeah, in spare time, traveling I like and sports. अच्छा, कोई ऐसा friend है जिन्हें तुसी always हरांदे हो? मैं Mayo College में पढ़ा हूँ जी, अपना boarding school. Okay. And I played for Rajasthan state level. Wow. So they can't beat me in badminton. Oh my god. I don't know. कोई और sport दे भी शायद beat कर सकते हैं, लेकिन badminton is like it's a tough for it's tough for them. Match लगाना पड़ेगा. नहीं बिल्कुल बिल्कुल, तुसी कभी भी, I'm ready. अच्छा, मैंने बहुत सारे सिंगर्स को देखा है जब उनके पास फ्री टाइम होता है ना, जब वो अपने रूम में होते हैं, गाने गुनगुनाते रहते हैं. हाँ, और हाँ, जी, एक जी. गाना तो कोई ऐसा होता है उनके दिल के करीब जो ऑलवेज गाते हैं. तो ऐसा कोई गाना आपका भी है जो आपके दिल के करीब है और ऑलवेज आप गुनगुनाते जी? मैंने ना एक्चुअली मेरा फेवरेट गाना जो है बचपन का गाना, वो किशोर दा है ये गाना, दिल क्या करे. दो लाइन दिया. दिल क्या करे जब किसी से किसी को प्यार हो जाए, जाने कहाँ कब किसी को किसी से प्यार हो जाए. ऊंची ऊंची दीवारों सी इस दुनिया की रस में, ना कुछ तेरे बस में जूली, ना कुछ मेरे बस में. I love this song. I think it's have that beautiful essence, you know. अभी मुझे वो रोंगटे खड़े हो जाते हैं जब मैं गाना सुनता भी हूँ, कभी गा भी लेता हूँ, तो I just feel wonderful. अच्छा, बचपन तो ये गाना गाया है तुसी दस्या, मतलब स्कूल कॉलेज के टाइम ते एदा होया कि लोग तुहाडे तो ये गाना सुन के इंप्रेस होए होन, एंड यू आर लाइक डूड इन योर कॉलेज? आई हैव एक्चुअली, मैंने जी एक बार मुझे याद है, आई वाज इन मॉडर्न स्कूल वसंत विहार इन दिल्ली ड्यूरिंग माय 12th फेयरवेल.
So I sang few lines, you know, for the song. And we all, you know, there used to be a very famous club, nightclub here in Hayat called Oasis. बड़ा पहले होंदा सीखा थी तो उत्थे वो मॉडर्न स्कूल सारे ना हम लोग स्टूडेंट्स वहाँ गए तो एक बड़ी सोनी कुड़ी थी जी उत्थे आई रिमेंबर शी वाज माय सीनियर एंड आई यूज्ड टू लाइक हर अ लॉट यू नो आई मीन नॉट अ क्रश बट आई यूज्ड टू लाइक हर एज अ पर्सन तो मैंने कहा एक मुझे गाना गाना है आपके लिए शी वाज लाइक या श्योर सो आई सैंग दिस लाइन एंड शी वाज लाइक ओ माय गॉड यू नो सो बट आई डिडंट सिंग लाइक ऑब्वियसली प्रॉपर्ली दैट टाइम बट आई जस्ट सैंग इट फ्रॉम द हार्ट सुर की पहचान थी शुरू से बट कभी इतनी ट्रेनिंग नहीं की थी मैंने ट्रेनिंग ऑब्वियसली स्टार्टेड आफ्टर माय स्कूल आफ्टर माय कॉलेज व्हेन आई बिकेम सीरियस इन म्यूजिक सो या बट आई सैंग फ्यू लाइन्स हू हेल्प्ड यू द मोस्ट मतलब म्यूजिक दे ले जे गल करा मैं आई थिंक माय गुरुजी मंजीत सिंह So he's from Jammu originally and he really really matlab bahut hi kam time mein bahut kuch sikhaya mujhe and I think you know basically kya hota hai ki tonu pata ji awaaz ya art koi bhi kisi tarah ka art wo to ek bhagwan ji ki den hai but yehi hai ki thodi training ek zaruri hoti hai you have to maintain your voice you have to do riyaz is very important like a painter has to paint you know maybe sketch maybe half an hour 45 minutes just to you know be there you know So you are the first one in your family or thode family ch hor vi gaande aaye ne as singer singing yes I'm the first one my sister is a very good kuchipudi dancer she's a classically trained kuchipudi dancer wow it's a andhra pradesh you know like a dance to classical dance hota hai ji and she's amazing in that matlab us bachpan se bahut shauk rehti thi nu dancing da and I think we both are very artistic so I'm into singing and she likes you know but she does it like as a hobby like she's more into you know own way you know so but I obviously you know bas loki da pyar hai ji I don't know I mean I've just I got the love and here I am just singing acha etta tode vi hunda hai ki sister ne thonu suggestion ditta haan ji eh tera gaana theek nahi hai enu change kar sister ne ji ek ne session to mainu nahi ditta ki gaana tusi change karo बट शी टोल्ड मी कि एक डुएट मेरे नाल बड़ा मन था दीदी ना यू नो गाने का नाजिया और जोएब हसन एक्चुअली हम दोनों के बड़े फैंस रहे हैं मतलब ये फैंस ऑफ नाजिया हसन जोएब हसन फ्रॉम पाकिस्तान तो उन दोनों ने गाना गाया था बड़ा पुराना इट वाज लाइक तेरे कदमों को चूमूंगा इट वाज लाइक तेरे कदमों को चूमूंगा मुझे तू पास आने दे रे सो यू नो एंड द पार्ट द गर्ल्स पार्ट वाज रसीला जी तो दीदी यूज टू सिंग विद मी सो शी टोल्ड मी वी शुड रिकॉर्ड दिस सॉन्ग बट आई टोल्ड दीदी लुक यू नो यू हैव टू प्रैक्टिस अ लिटिल बिट यू कांट सी इन द स्टूडियो यू नो आई एम गोना होल्ड माय हेयर एंड इंजीनियर्स आर गोना बी देयर इट्स फाइन यू नो यू हैव दैट द टोन बट यू हैव टू यू नो यू आर अ गुड डांसर यू नो लाइक यू कैन सिंग विद मी इन अ पार्टी और समथिंग मतलब ठीक है हम लोग गा सकते हैं तो वो थोड़ा मुझे बोला था उसने कि यार यू नो यू गेव मी द टॉट कि मैं मैंने कहा आप गा सकते हो लेकिन ऑब्वियसली यू हैव टू यू नो काइंड ऑफ लर्न अ लिटिल बिट ना बिकॉज यू नो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट आप जब मतलब गाना जब गाते हो लाइक यू नो फॉर एग्जांपल एज अ फन यू कैन डू इट बट इन स्टूडियो लॉट ऑफ टाइम्स वी टेक लॉट ऑफ टेक्स एंड बड़ी वो टेंशन सी आती थी अब एक एक चीज को आप बार बार करते रहते हो तो यू नो यू फील वेरी मोनोटोनस सो आई ऑलवेज रिहर्स अ सॉन्ग व्हेन आई गो टू द स्टूडियो इट्स बेटर देन आई कैन डू माय ओन यू नो लाइक करेक्शंस इन माय ओन वे कुछ वेरिएशंस करनी है So yeah, okay. I hope Didi, if someone hears it, she'll be like killing me. How dare you say this in an interview? No, Didi, please, कुछ ना कि ओ flow flows निकल गया गलती नाल. Well, बहुत अच्छा लग रहा है conversation करके थोड़ा ना. I hope तो अनुभवी साड़ी conversation अच्छी लग रही होएगी. फिलहाल एक बार फिर जी वे like छोटी जी निकी जी break दा. कितने ना जायो, छेते हाजिर होने या. ब्रेक तो बाद एक बार फिर लेके हाजिर आए एक तारा बोले ते मुलाकात करवान वाली है मैं थोड़ी एक बार फिर जी शैल सवाल दे नाल वेलकम बैक थैंक यू जी वेल गाइज अपा शैल साढ़े नाल बैठे हैगे ने होर उना नाल अपा कुछ क्विक फायरी जे क्वेश्चंस ना करिए इदा हो नहीं सकता सो तुसी भी कान खोल लो अखा एकदम खोल लो क्योंकि हुन मैं ना तो एक रैपिड फायर राउंड खेलन वाली एक वर्ड बोलूंगी जी उस दा मिलदा जुलदा जो भी वर्ड थोड़े दिमाग च आएगा जी जी तुसी वो बोलोगे बिल्कुल ठीक है जी पक्का जी आई विल ट्राई ओके गाइस आई होप तुसी भी रेडी हो सो लेट्स स्टार्ट हार्ट ब्यूटीफुल आई थिंक इट्स अमेजिंग फुल ऑफ इमोशंस म्यूजिक इट्स माय लाइफ फूड आई लव फूड पंजाबी फूड ओह माय गॉड पंजाब ओह मिट्टी दी खुशबू गर्ल्स They are wonderful. They are little complicated at times, but yeah, I do like them. Change. I think change is very important in one's life because it makes you feel happy. It makes you move forward. Coca. Coca is my new song, new video.
I hope Loki tu sab pasand kariye ji and keep inspiring me to come out with new songs. Yaar main nahi khelna tuhanu naal, tusi inni jehdi jehdi jawab de rahe ho. Nahi tusi mainu bola rapid fire. Tusi rat ke aaye, main lagda meri team de kisi bande ne tuhanu pehle dassya. Nahi nahi apne rapid bola na, to maine apne aap dil ko bilkul dimag nu rapid kar diya ki main tez answer dene. But you were amazing yaar, matlab main nahi jehdi, main nahi bole jinni jehdi tusi bolte aaye the. Acha main gal karna chahni ek baar phir change di. Like aan wale time de vich singers always want to be an actor, I think sade punjabi singra da ta ek hi aim ho gaya hai ki gana kaddo us to baad acting karo, hai na? Ji ji. So tuhanda ki plan hai agge? Nahi ji, mera thodi bahut acting main kar leta hu ji apni videos vich. I think I'm happy with that, but not as a full fledged actor. I think let me give time to other people also to act. Main aa jaunga to then it will be like, oh my god, ye wahan bhi aa gaya. Are koi one of your favorite dialogue jo kisi apne song ch add kita hove? Are itne still remember ek dialogue tha ji, mera dil ki baatein, ek hindi gana aaya tha ji, and usme ek husband wife di badi achhi story hai. You know, husband you mostly, you know, kafi busy rehte hain apni life mein, you know, that a typical middle class families, you know, when lot of work is there and they keep traveling and everything, तो वाइफ ना उसको कहीं ना कहीं छोड़ के चले जाती है टेस्ट करने के लिए, अब क्या होगा. ओके, सो लास्ट में एक डायलॉग है, जब भाग के मैं थक के आता हूँ पूरा सब कुछ, मतलब मैं भाग भाग के ढूंढ ढूंढ के पसीने हो गए, देन आई टेल हर, मीरा खोई तुम नहीं मैं था, सोच लिया बिजनेस छोड़ दूंगा, 9 से 5 की नौकरी कर लूँगा, मैं सब कुछ छोड़ सकता हूँ पर तुम्हें नहीं. तुम सही कहती थी मीरा, तुम उससे बहुत प्यार करती हो. एंड शी सेज, मैंने कब बोला, जब जब मैं सुन नहीं रहा था. I love that dialogue. It you know it and we were shooting in Nainital and actually wo sham ka time tha and it was October ka waqt tha ji, pura suraj dhal chuka tha, 7 baje ka time tha and it was and the shot was actually wo dialogue bhi aisa tha aur wo location bhi aisi thi na, it was all, you know, like going so well together and it was amazing. I love that dialogue. Yeah, te sanu bhi tode kale kale dialogues se songs bahut pasand aane hai. कई तो मैं इदा दे भी देखे बच्चे कि थोड़े डायलॉग्स वो रट के वीडियो बना के दैन दे अपलोड ऑन फेसबुक और यूट्यूब ऑन सोशल मीडिया. आई थिंक बिकॉज मे बी समवेयर दे अदर मस्ट बी यू नो अटैचिंग टू देयर रियल लाइफ और समथिंग. एंड दैट्स वंडरफुल व्हेन यू हैव पीपल हु अप्रिशिएट योर वर्क एंड आई एंजॉय दैट, यू नो. ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਵ ਕਨਸਰਟਸ ਤਾਂ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ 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 ਹਾਂਜੀ. ਤੇ ਇੰਡੀਆ ਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਬਾਹਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛਾ? ਐਕਚੁਅਲੀ ਆਈ ਲਵ ਪਰਫਾਰਮਿੰਗ, ਯੂ نو ਐਕਚੁਅਲੀ ਆਈ ਲਵ ਪਰਫਾਰਮਿੰਗ ਫॉर ਕਾਲਜਸ ਇਨ ਇੰਡੀਆ. ਓਕੇ. ਐਂਡ ਆਈ ਇੰਜੋਏ ਕਾਲਜ ਸ਼ੋਜ਼. ਯਾ, ਕਾਲਜ ਕਰਾਊਡ ਅਮੇਜ਼ਿੰਗ. ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਜੀ ਕਾਲਜ ਸ਼ੋਜ਼. ਐਂਡ ਵੀ ਆਰ ਨਾਓ ਪਲੈਨਿੰਗ ਇੱਕ ਕੁਝ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਇੱਕ ਟੂਰ ਪਲਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਜੀ ਅਭੀ. ਕੋਕਾ ਦਾ ਇੱਕ ਕੁਝ ਪਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹਮਨੇ. ਓਕੇ. ਸਮਾਲ ਲਿਟਲ ਸ਼ੋਜ਼ ਇਨ 4-5 ਸਿਟੀਜ਼ ਇਨ ਪੰਜਾਬ. ਆਈ ਲਵ, ਯੂ نو ਐਕਚੁਅਲੀ ਇਟਸ ਲੋਟ ਆਫ ਫਨ ਬਿਕੋਜ਼ ਯੂ نو ਯੂ ਗੈਟ ਲੋਟ ਆਫ ਯੂ ਗੈਟ ਦ perfect view, you know, from the college view, you know, when they, because they are the actual audience. Obviously. You know, who are sharing songs on YouTube and, you know, like Facebook and Instagram, whatever. So I enjoy that. Yeah. Oh wow. Acha, tell me one more thing, ki ki lagda aan wale times tusi hor zyada tar focus ki dete karan wale ho? I think melodies, you know, jaise ki ji matlab maine fast gana kiya ji abhi Coca. तो एक कुछ प्लान चल रहा है एक लव सॉन्ग के ऊपर, बड़ा लिल रॉक रॉकिश कुछ काम कर रहे हैं. मे बी वो रॉक ना हो, कुछ अलग ही बन जाए, यू नो, बट मेलेडी, इट हैज़ टू बी मेलेडी, अ गुड मेलेडी विद गुड लिरिक्स, बिकॉज आई एम वेरी कंसर्न विद लिरिक्स. इवन कोका ना हैज़ वंडरफुल लिरिक्स, अगर आप ध्यान से गाने को सुनोगे ना तो इट हैज़ दैट, यू नो, पंजाबी दैट फील, दैट यू नो, दैट वीणी दे विच वंगा पाइया, इट्स गॉट दैट, आई लव दैट पार्ट, यू नो. एंड वीणी एक, यू नो, जो लड़की के जो, यू नो, कलाई होती है उसमें जब, यू नो, इन हार्ट, सो इट्स, आई थिंक इट्स शाम जी ने बहुत अच्छा लिखा, सो आई एम रियली हैप्पी एंड आई होप इन द फ्यूचर आई कैन जस्टिफाई विद गुड मेलोडीज एंड गुड लिरिक्स. नहीं, इट्स गुड कि तुसी टाइम के नाल चेंज हो रहे हो और मतलब थोड़ा, आई थिंक इट्स वेरिएशन ले आ रहे हो, बट रिमेंबर एक टाइम वो भी सीगा जिदा गुलाम अली खान साहब है ना, जी जी जी, वो एक ही टाइप दे सॉन्ग्स गांदे सिंगे, बट दे आर सो सोलफुल है ना, मैंने कभी नहीं अपना चेंज कीता. नो नो, दे आर बिल्कुल नहीं, मैंने भी नहीं किया जितने सालों दे नाल, मतलब आई थिंक, बट यू नो आई फील दैट, जैसे आपने बताया कि जो सोलफुल गाने जो होते हैं ना, दे आर एवरग्रीन. Exactly. You know, a good song will always stay, like for Dil Kya Kare, exactly. or any good song if you hear, aise Gulam Ali Saab de itne gaane hain, Jagjit Singh, main unki ghazal kafi sunta hoon, and I love, and Tum Itna Jo Muskura Rahe Ho, you know, what a beautiful song, I keep hearing that song. So I feel that jo fast gaane hote hain na, they have a little, they don't go for long, you know, few months, you know, like weddings ho gaya, parties ho gayi. तो लेकिन लव सॉन्ग्स ये है कि, यू नो, डांस वांस, यू नो, कुड़िया मुंडे करने के बाद वो घर जब आते हैं ना जी, दे वांट टू हियर समथिंग सोलफुल, जैसे उनको अच्छी सी एक नींद आ जाए, यू नो, सो देन दे स्टार्ट प्लेइंग दीज लव सॉन्ग्स एंड, यू नो,
तो सूदिंग सॉन्ग्स देन दे वोंट हियर कोका और दे वोंट हियर एनी अदर फास्ट सॉन्ग यू नो दे विल बी हियरिंग सम वेरी सूदिंग सॉन्ग्स और वैसे भी मतलब धोखे तो मिलते ही है नहीं वो तो जी है ही देखो जी लाइव दे विच तो धोखे सब मिले जो बोलता नहीं मिले तो वो झूठ बोल रहे हैं आई थिंक आई बिलीव इन दैट बिल्कुल ते हुन वेला हो रहा है हौली हौली कि शो नू वाइंड अप करन दा बट मैं स्टिल चाहवांगी कि तुसी अपने फैंस दे लई एक सॉन्ग जरूर डेडिकेट करो वेल आई विल सिंग फ्यू लाइंस फ्रॉम दिस ब्यूटीफुल सॉन्ग दिल दी दुआ कुछ लाइनें हो जाएंगी पंजाबी गाना फीके रंग सारे सीने विच ख्वाहिशां दे नहीं रुक दे ने मौसम अखां विच बारिशां दे है जुदाई तेरी दस दे तू की वे जरा हावी जावी जा यारा वे आवी जा मैथों किए होया कसूर किता की मैं गुना सौ रब दी नहीं ओ झूठा तू यो दिल दी दुआ वाओ अमेजिंग थैंक यू इट वाज ऑलवेज आवर प्लेजर टू बी विद यू नो सेम हियर जी थैंक यू सो मच ते कुछ लास्ट वर्ड्स थोड़े कोके नु लेके कहना चाहो वेल कोके तो लेके जी मैं ये कहना चाहूंगा जी तुसी कोके नु सुनिए जी कोका लिशकारा मार दे रहे हमेशा एंड एंजॉय कोका एंजॉय द वीडियो एंड अभी तक आप सबका प्यार मिल रहा है जी मैनू एंड कीप लविंग MH1 कीप लविंग दिस वंडरफुल एंकर यू नो शी इज वंडरफुल शी इज ऑलवेज चार्मिंग एंड दिस इज द सेकंड टाइम शी इज इंटरव्यूइंग मी एंड MH1 रॉक्स चक दे फट्टे एंड शैलो स्वाल रॉक्स एंड कोका रॉक्स मैन थैंक यू सो मच वंस अगेन और एदे नाल ही जी हुन तुसी की देख रहे हो तुसी भी सानू दो इजाजत वेला ओ चले जानदा अगले हफ्ते फिर हाजिर होवांगी सत श्री अकाल